हेलो दोस्तों, ये निसान टंडरा है। रिकवरी पे लेकर आया, स्टार्ट नहीं हो रहा है। अभी देखते हैं कि इसका क्या ख़राब है। 2012 टोयोटा टंडरा। कस्टमर ने कंप्लेंट किया कि इंजन घूम रहा है, क्रैंक हो रहा है, इंजन बस स्टार्ट नहीं हो रहा है। अब इसको चेक करेंगे कि इसका क्या प्रॉब्लम है। मैक्सिस MS906 स्कैन टूल है। अब इसमें देखते हैं कि इसमें क्या मसला है। ये दूसरे गराज से उठा के लेकर आया, उसने नया फ्यूल पंप इसमें फिक्स किया तो फिर भी स्टार्ट नहीं हो रहा है। पेट्रोल का इशू है, पेट्रोल नहीं आ रहा है। फ्यूल पंप नया है। हम इसमें इंजन को सेलेक्ट करते हैं। डायग्नोस कंट्रोल यूनिट इंजन ट्रबल। इसमें बहुत सारे कोड आ रहा है। इसमें एक कोड है फ्यूल प्रेशर। अब इस फ्यूल प्रेशर का प्रॉब्लम है। अभी हम इसको चेक करते हैं। Off the switch turn again. अभी इसका पूरा कोड डिलीट कर दिया, रिसेट कर दिया। अभी चेक करेंगे फ्यूल प्रेशर को। ये बहुत सारे कोड आ रहे हैं। शायद गैराज में ने एक का वायर खोला। मैप सेंसर का कोड आ रहा था, सब आ रहा था। एयर फ्लो का कोड आ रहा था इन द गेज। अभी देखते हैं इसका फ्यूल लाइन खोल के इसमें प्रेशर चेक करेंगे, प्रेशर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। This is also another car, Lexus 430. Okay. हाँ जी, सबर कंपनी वाले को बोलना जरा क्या
This is also no crankbait, no start. Okay. This one is different. ये भी थोड़ी देर पहले भी आया ना। इसका फ्यूल पंप का डायग्राम चेक करते हैं। ये फ्यूल पंप का 2012 टंडरा का डायग्राम है। ये फ्यूल पंप है, ये फ्यूल पंप है, ये फ्यूल पंप का ECU है। फ्यूल पंप ECU, इसका जो पिन नंबर 6 है वो भी पॉजिटिव है, डायरेक्ट रिले से कनेक्ट है। पिन नंबर 5 जो है वो ग्राउंड है, और ये जो पिन है ये कंप्यूटर कंट्रोल है। कंप्यूटर से इसको इंजन ECU से इसको कंट्रोल किया जाता है। ये 2 वायर जो है रेड एंड ब्लू, ये फ्यूल पंप की वायरिंग है। ये डायरेक्ट फ्यूल पंप में जाते हैं। वही चेक करेंगे, इसमें पावर और ग्राउंड चेक करेंगे, उसके बाद देखेंगे इसका क्या फॉल्ट निकलता है, नतीजा निकलता है। इसमें जो मेन है इसमें पॉजिटिव आ रहा है, इसमें पॉजिटिव आ रहा है। ये फ्यूल पंप का ECU है। ये जो आप देख सकते हैं इसमें जो कनेक्टर लगा हुआ है, ये ECU को कंट्रोल करते हैं, फ्यूल पंप स्पीड को कंट्रोल करता है। तो ये इसका ECU है। इसमें ग्राउंड बराबर आ रहा है 005। ओके, गुड ग्राउंड। इसका ग्राउंड भी आ रहा है। दिस फ्यूल पंप के जो मेन 2 वायर है, एक में नेगेटिव आ रहा है, एक में पॉजिटिव इस ECU से नहीं निकल रहा है। इसमें सब कनेक्शन बराबर है। इसका ये ECU में फॉल्ट है लग रहा है, इस ECU में इसका फॉल्ट है। फ्यूल पंप ECU को खोल दिया, 12 मिलीमीटर बोल्ट निकाल लिया। ये है ECU। इसका जो पिन नंबर 1 और 2 है, ये फ्यूल पंप को एक ग्राउंड होता है फ्यूल पंप का, एक पॉजिटिव, और एक मेन ग्राउंड है, एक भी पॉजिटिव है। ये जो लेग सीज आया था, स्टार्ट नहीं हो रहा था, उसका फॉल्ट इसका फ्यूल पंप का जो रिले है, फ्यूल पंप काट का रिले, इसमें फॉल्ट है। इसको लगा दिया, अब स्टार्ट करते हैं। कार इज रनिंग। ये रिले फ्यूल पंप को कंट्रोल करता है। फ्यूल पंप का मेन रिले नहीं है, फ्यूल पंप कट रिले है, CO ऐसा कुछ नाम है, अभी दिखाता हूँ। COP फ्यूल पंप कट रिले। थैंक यू फॉर वॉचिंग।